बुधवार 5 अक्टूबर को विश्व स्वास्थ्य संगठन (डब्ल्यूएचओ) ने भारत की एक दवा कंपनी को लेकर अलर्ट जारी किया है। गाम्बिया में 66 बच्चों की मौत के बाद डब्ल्यूएचओ का कहना है कि हिंदुस्तान में बनाई गई 4 कोल्ड और कफ सिरप बच्चों के लिए जानलेवा हो सकती है। इन सिरप को भारत की मेड इन फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड कंपनी ने बनाया है। बता दें, इसके बाद कंपनी के खिलाफ जांच शुरू कर दी गई है। डब्ल्यूएचओ के मुताबिक इन 66 बच्चों की मौतों में एक ही पैटर्न सामने आया था। इन सभी की उम्र 5 साल से कम थी, जो कि कफ सिरप लेने के 3 से 5 दिन बाद बीमार हो रहे थे। इसके साथ ही बताया कि चारों कफ सिरप में डाइथिलीन ग्लाइकॉल और इथिलीन ग्लाइकॉल की मात्रा तय मात्रा से ज़्यादा पाई गई है। बता दें, इंडियन मेडिकल एसोसिएशन (आईएमए) के नेशनल प्रेसिडेंट डॉक्टर सहजानंद प्रसाद सिंह ने कहा, पूरे मामले की जांच होनी चाहिए। जब भी किसी दूसरे देश में भारत दवाई भेजता है तो उसकी चेकिंग होती है, तो ऐसे में यह भी देखना होगा कि कफ सिरप के साथ कोई दूसरी मेडिसिन तो नहीं भेजी गई। डब्ल्यूएचओ को सारे सबूत देने चाहिए ताकि निष्कर्ष पर पहुंचा जा सके, क्योंकि यह देश की प्रतिष्ठा का सवाल है। वहीं इस मामले में भारतीय स्वास्थ्य मंत्रालय और ड्रग कंट्रोलर जनरल ऑफ इंडिया के सूत्रों का कहना है कि अभी इसकी जांच की जा रही है।